हेलो गाइस, फाइनली राजस्थान में सूचना सहायक भर्ती की टाइपिंग टेस्ट घोषित कर दी गई है। डॉक्टर भागचंद बघाल के द्वारा अपने ट्विटर अकाउंट के माध्यम से आप सभी अभ्यर्थियों के लिए जो सूचना सहायक भर्ती से जुड़े हुए हैं उनके लिए अपडेट जारी किया गया है आज थोड़ी देर पहले टाइपिंग टेस्ट को लेकर। और फाइनली डेट्स बताई गई है कि टाइपिंग का जो टेस्ट है वो फाइनली आपका अगस्त के महीने में 27, 28 वो 29 अगस्त 2024 को आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। सारी जानकारी आप लोगों को प्रूफ के साथ देते हैं, प्रूफ के साथ ही आप लोगों को बताएंगे, तो इस वीडियो को आप पूरा देखें। सारा अपडेट इस वीडियो से ले लाइक करें, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो आप सभी को धन्यवाद, नहीं कर रखा है तो अभी कर ले और बेल आइकन दबा ले, ताकि आगे आने वाले सभी नए अपडेट्स भी आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलते रहे। सूचना सहायक टाइपिंग डेट्स को लेकर जो अपडेट है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। सबसे पहले प्रूफ के लिए आप डेट चेक कर लीजिएगा। आज ही का अपडेट है 21 अगस्त 2024 लगभग 1:46 पर अपने ऑफिशियली ट्विटर अकाउंट पर डॉक्टर भागचंद बघाल इनके द्वारा जारी किया गया अपडेट है। सूचना सहायक का टाइपिंग टेस्ट 27, 28 और 29 अगस्त 2024 को आप लोगों को देखने को मिलेगा। पूरी विज्ञप्ति बोर्ड की वेबसाइट पर आज शाम तक अपलोड कर दी जाएगी। तो बड़ा अपडेट है। फाइनली काफ़ी समय से अभ्यर्थियों को इंतज़ार था सूचना सहायक भर्ती की टाइपिंग डेट्स का, तो डेट्स आ चुकी है। अब 27 से 29 अगस्त तक आपका जो टाइपिंग टेस्ट है वो होने वाला है। परीक्षा का नाम सूचना सहायक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 फेज सेकेंड 27/8/2024 से 29/8/2024 तक, यानी कि मंगलवार से गुरुवार तक आपका जो टाइपिंग का टेस्ट है वो होने वाला है। टाइपिंग टेस्ट को लेकर या आपके एडमिट कार्ड को लेकर जो भी नया अपडेट रहेगा उसकी जानकारी आप लोगों को हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से उपलब्ध करा दी जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जुड़े रहें हमारे साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।